भारत के तटीय क्षेत्र से लगने वाले राज्य 9 राज्य हैं और 4 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तटीय राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पश्चिम बंगाल। तटीय केंद्र शासित प्रदेश हैं पुडुचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। वीडियो अच्छी लगी हो, ट्रिक अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, लाइक करें, फॉलो एंड सब्सक्राइब।